दोस्तों, जमुई रेलवे स्टेशन की बदहाली का हाल आप अक्सर हमारे चैनल के माध्यम से देखते रहते हैं। कभी रेलवे स्टेशन अंधेरे में रहता है तो कभी टिकट काउंटर पर भीड़ रहती है, मगर टिकट कर्मी नदारद रहते हैं। यह नज़ारा जमुई के रेलवे स्टेशन का है, जहां एक और लापरवाही सामने आई है। जहां टिकट काउंटर पर टिकट काटता दिख रहा यह शख्स कोई टिकट क्लर्क नहीं, बल्कि सफाई कर्मी का मुंशी है। अब इसे टिकट काटने का अधिकार किसने दिया है, ये तो रेलवे प्रशासन ही बता सकता है।